नमस्ते दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं सैमसंग A16 5G का जो माइक और स्पीकर का जो डायग्राम है वो आप लोगों के सामने है, देख लीजिए। अगर आप लोगों को वीडियो जरा सा भी अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, वीडियो पर एक सुंदर सा कमेंट करें। अगर हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।